तो दोस्तों अभी इसे मैं पीने वाला हूँ। ऑफ कोर्स एज आई सेड अर्लियर, टेस्ट तो नहीं है पर इसके बेनिफिट्स बहुत हैं। सो डेफिनेटली आई वुड ड्रिंक दिस। इतना भी बुरा नहीं है जितना रिएक्शन रिया ने दिया है। जब हमें किसी भी चीज़ का बेनिफिट मालूम होता है तो डेफिनेटली उसको कंज्यूम करने के लिए हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। हे नॅचरल आहे। हमारा को कल रात से है सर्दी खांसी और थ्रोट का प्रॉब्लम। हम जब भी उसको ये प्रॉब्लम होता है हम कभी डॉक्टर के पास नहीं जाते इनिशियली, एटलीस्ट फॉर फर्स्ट कपल ऑफ डेज हम करते हैं होम रेमेडीज़। तो अभी हम जा रहे हैं समारा के नानी के पास होम रेमेडी लेने के लिए। सोचा मैंने आज की वो होम रेमेडी जो हम लेते हैं समारा लेती है वो शेयर करूँ। तो ये लड़की है जो अभी ये काढ़ा पीने वाली है क्योंकि इसको है सर्दी खांसी। तो अभी हम जा रहे हैं समारा के नानी के घर पे और इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा कि वो जो काढ़ा है जो होम रेमेडी है वो कैसे बनाते हैं। नो पार्किंग 50 मीटर्स। तो दोस्तों हम पहुंच गए अभी समारा के नानी के घर पे और समारा की नानी बनाने वाली है। हे कशासाठी आहे ते सांगते आधी पहिले, हा ना। लहान मुलांना सर्दी खोकल्यासाठी घरगुती काढा, त्याचे लागणारे साहित्य आहे कांदा, ओवा, अळशी, आलं। कसं बनवायचं ते दाखव। आता सगळ्यात प्रथम कांदा मी बारीक कापून घेते, नंतर ओवा, हे लहान मुलांचं प्रमाण आहे। ओवा थोडासा, अळशी, आलं, आलाचे पण थोडेसे पीस छोटे छोटे करायचे। आता त्याच्यात 2 कप पाणी घालायचं। 2 कप पाण्यामधले 1च कप पाणी ठेवायचं, एवढं उकळायचं। 2 कप पाणी ठेवल्यानंतर 1 कप उकळेपर्यंत ठेवायचं, नंतर 1 कप ते नंतर कपामध्ये गाळून घ्यायचं। चमचा घेऊन त्याला खाली चिटकू नये म्हणून थोडं असं ढवळत राहायचं। दोस्तों ये जो काढ़ा है वो नेचुरल हर्ब से बना हुआ है, नेचुरल चीज़ों से बना है, तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है। काळी अळशी चिटकू नये म्हणून ते ढवळत राहायचं। दोस्तों इसे लगभग 3 से 4 मिनट गैस पे रखना है। 3 से 4 मिनट में ये काढ़ा तैयार हो जाएगा। इसकी कंसिस्टेंसी हमें बार बार चेक करनी पड़ेगी कि कितना हमें थिक चाहिए। काढा सकाळचा पिल्याने खूपच चांगलं, झोपताना पण प्यायचं आणि सकाळी पण उठल्यावर प्यायचं। ताबडतोब सर्दी खोकला कमी होतो। तो दोस्तों मम्मी बोल रही है कि ये जो काढ़ा है सुबह मॉर्निंग के टाइम पे अगर पियोगे तो उसका ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। सो एक्चुअली विंटर के सीज़न में टेम्परेचर काफ़ी फ्लक्चुएट होता है। सो जैसे अभी मुंबई में लास्ट वीक तक ठंडी थी, अभी अचानक गर्मी चालू हो गई है और एज़ पर न्यूज़ कमिंग डेज वापस ठंडी चालू होने वाली है। तो टेम्परेचर में जो फ्लक्चुएशंस है उसके वजह से एक्चुअली बच्चों को या बूढ़ों को या हमें बड़ों को भी चलेगा। तो डेफिनेटली अगर इम्यूनिटी सिस्टम हमारा वीक है तो हमें बुखार सर्दी खांसी होने वाली है, वो तो पक्का है। तो अपने इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करने के लिए ये काढ़ा ज़रूर पीजिए। इसमें फ्लैक्सीड्स है, अजवाइन है, जिंजर है जो जिसमें एंटी इन्फ्लेमेशन प्रॉपर्टीज़ है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है, एंटीऑक्सीडेंट्स है। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें हैं वो आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करेगी। आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो बूस्ट होगा तो आपकी बॉडी इन्फेक्शन से और कोई भी डिजीज़ हो या कोई भी जर्म्स हो उससे फाइट करेगी। काढा तयार झालेला आहे। आता त्याने एका भांड्यामध्ये गाळून घ्यायचं। तो दोस्तों सर्दी खांसी ज़ुकाम ये सबको होता है, भले ही हम जिम जाए हेल्दी डाइट फॉलो करें, सबको सर्दी खांसी ज़ुकाम जब टेम्परेचर फ्लक्चुएशन होते हैं तो सबको होता है। बट जो डिफरेंस है कि जो हेल्दी डाइट फॉलो करता है, जो उसका डिफरेंस है कि
उसकी जो रिकवरी में जो टाइम लगता है टू गेट टू रिकवर योर सेल्फ फ्रॉम एनी डिजीज, जो टाइम लगता है वो डिफरेंस होता है। आता काढ्यामध्ये मध घालायचं आहे, 1 चमचा भरून मध घालायचा, त्याला चांगलं ढवळून घ्यायचं। आता सारखं सर्दीचा त्रास असेल त्याने 2 दिवसांनी घेतलं तरी चालतं। तो दोस्तों हमारा काढ़ा रेडी है विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट्स, बिकॉज जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, जो मेडिसिन लेते हैं, ऑफकोर्स हमारी बॉडी यूज टू हो जाती है वो मेडिसिन को, और उसका साइड इफ़ेक्ट्स बहुत होता है। तो डेफिनेटली ये होम मेड रेमेडी है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। ये काढ़ा जिस तरह से हमने बनाया आप भी बना के ट्राई कर सकते हो। डेफिनेटली घरचं औषध पहिले करायचं, दिवसातून 2 वेळा प्यायला तरी चालेल। तो दोस्तों ये काढ़ा रेडी है, मम्मी ने बनाया है ये काढ़ा। रिच इन एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ है, इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है। ये ऑफकोर्स आपके सर्दी, खांसी और कफ को डेफिनेटली हील करेगा, हेल्प करेगा आपको। तो बिफोर कंज्यूमिंग एनी मेडिसिन, डॉक्टर के पास जाने के पहले डेफिनेटली इस काढ़ा घर पे बनाइए और ट्राई कीजिए। तो दोस्तों ये काढ़ा रेडी है, ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये काढ़े के अलावा मम्मी खमन बहुत ही अच्छा बनाती है, और बाकी और सारे रेसिपीज़ है जो मम्मी बनाती है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, मम्मी बताएगी रादर, कि खमन कैसे बनाएंगे घर पे। वो फ्लफ़ी खमन जो आप बाहर से खरीद कर खाते हो, वो डेफिनेटली मिक्स होता है, उसमें प्योर चने का आटा नहीं होता है। सो हम घर पे बनाएंगे खमन यूजिंग टाटा अनपॉलिश दाल, जिसमें फाइबर प्रोटीन मौजूद होगा। देखिए नेक्स्ट वीडियो, और खमन भी बनाइए जो हम शेयर करेंगे आपके साथ। सो दोस्तों ये है 1 टाइम का सर्विंग, आप इसे मॉर्निंग में पीजिए, आपको इसका ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। सेम सर्विंग साइज़ आप रात को भी एक बार और एक बार ले सकते हो, डेफिनेटली कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मेडिसिन नहीं है तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आप ज़्यादा पियोगे तो भी इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आपको इसका बेनिफिट ही होगा। टेस्ट इतना अच्छा नहीं है, बट बेनिफिट्स पक्का है। दोस्तों सो आपको रिया का रिएक्शन देख के तो लगा होगा इतना टेस्टी काढ़ा नहीं है। तो लाइक मेडिसिन काढ़ा भी टेस्टी नहीं होता है, इसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है, बट डेफिनेटली इसके बेनिफिट्स बहुत है। सो डेफिनेटली डू ट्राई इट एट होम, और इसे कंज्यूम कीजिए मॉर्निंग में टू गेट इट्स फुल बेनिफिट। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली डू रिमेंबर टू सब्सक्राइब टू माय चैनल पावर ऑफ न्यूट्रिशन, जिसमें मैं काफ़ी सारे वीडियोस, रेसिपीज़, हेल्दी रेसिपीज़ शेयर करता हूँ। सो डेफिनेटली डू रिमेंबर टू सब्सक्राइब टू माय चैनल। अगर आपके पास कुछ कमेंट्स है, कुछ सजेशंस है, तो डेफिनेटली ये इस वीडियो के नीचे कमेंट सजेशन डालिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और हैव ए नाइस वीकेंड फ्रेंड्स। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीकेंड विद अनदर वीडियो। टिल देन गुड बाय एंड टेक। हमारे जो एंसेस्टर्स थे दोस्तों, वो फूड को एज अ मेडिसिन यूज़ करते थे, बट आजकल हम बहुत डिपेंडेंट हो गए हैं मेडिसिन के ऊपर, डॉक्टर्स के ऊपर। सो आई थिंक इट्स द राइट टाइम टू मूव बैक मीनिंग टू यूज़ योर फूड एज मेडिसिन। द फर्स्ट इंग्रेडिएंट जो हमने यूज़ किया वो था फ्लैक्सीड, जो फ्लैक्स के प्लांट से बनता है। फ्लैक्सीड एक्चुअली अलसी हिंदी में उसको बोला जाता है, काफ़ी फेमस है। जो फ्लैक्सीड ऑयल है, फ्लैक्सीड के अंदर फ्लैक्सीड ऑयल होता है, उसके अंदर एक एसिड पाया जाता है, एल-ग्लूटामिक एसिड। ये आपके मेम्ब्रेन और आपके टिश्यूज़ को सूद करने में बहुत हेल्प करेगा। ट्रेडिशनली दोस्तों फ्लैक्सीड एक्चुअली रेस्पिरेटरी एलिमेंट्स ठीक करने में काफ़ी यूज़ होता था। दोस्तों सेकेंड इंग्रेडिएंट है अजवाइन। अजवाइन एक्चुअली वेरी रिच इन एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ भी है। तो चेस्ट कंजेशन होता है ड्यूरिंग कोल्ड एंड कफ, वो चेस्ट कंजेशन से आपको रिलीव करने में अजवाइन बहुत ही यूज़फुल है। तो जो भी साइनस जैसी बीमारी से सफ़र कर रहे हैं उनको अजवाइन अपने डेली डाइट में ज़रूर लेना चाहिए, बिकॉज साइनस में ऑफकोर्स मेडिकेशंस हेल्प करते हैं, बट अजवाइन एक ऐसी चीज़ है जो साइनस से आपको, साइनस जैसे प्रॉब्लम में आपको ज़रूर हेल्प करेगी। सो डेफिनेटली इंक्लूड अजवाइन अगर आपको साइनस का प्रॉब्लम है तो। कोल्ड और कफ में सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कि आपका जो मकस है वो बाहर निकल जाना चाहिए, राइट थ्रू नेसल वो पास हो जाना चाहिए। तो
अजवाइन एक्चुअली वो मकस को बाहर निकालने में हेल्प करता है, जिससे ऑफकोर्स आपका जो रिकवरी है फ्रॉम कोल्ड एंड कफ वो फास्ट होगा। सारी चीज़ों की वजह से दोस्तों अजवाइन जो है वो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा, आपकी जो इम्यून सिस्टम है उसको प्रॉपर करेगा ताकि वो फाइट करे इन्फेक्शन के साथ और डिजीज़ के साथ। थर्ड इंग्रेडिएंट जो हमने यूज़ किया है वो है ऑनियंस। ऑनियंस दोस्तों ऑफकोर्स हमारे डेली डाइट में तो होता ही है। ऑनियन जो है दे आर एक्चुअली रिच इन इम्यूनी बूस्टिंग न्यूट्रिएंट्स, जैसे सेलेनियम है, जिंक है, सल्फर कंपाउंड्स है, विटामिन सी है। विटामिन सी एक्चुअली एक एंटीऑक्सीडेंट है जो टॉक्सिन से फाइट करने में, फ्री रेडिकल से फाइट करने में बहुत ही हेल्प करता है। ऑनियन में जैसे मैंने कहा सल्फर कंपाउंड्स भी है जो एक्चुअली हेल्प करते हैं आपका जो मकस है आपके नोज़ के अंदर वो बाहर निकलने में काफ़ी हेल्प करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट था दोस्तों वो था जिंजर, रिच इन एंटीऑक्सीडेंट, अगेन रिच इन एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़। जो आपको जो पेन होता है सोर थ्रोट के टाइम पे अगर आप जिंजर लोगे तो बिकॉज ऑफ इट्स एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ आपको जो पेन हो रहा है उससे काफ़ी रिलीफ मिलेगा। और जो लास्ट चीज़ थी दोस्तों हमने जो ऐड की थी वो थी हनी, प्योर ऑर्गेनिक हनी। हनी दोस्तों डायरेक्टली कफ या कोल्ड को क्योर करने में हेल्प नहीं करती, बट एक्चुअली इट हेल्प टू स्मूथन योर मकस मेम्ब्रेन। सो इनडायरेक्टली हनी कोल्ड ऑफ कफ में काफ़ी हेल्प करता है।